सलाम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं जनाब। आज आपके लिए बड़ी ज़बरदस्त वीडियो लाए हैं। बड़ी क्विक वीडियो है। मैंने खोल के सेटिस्फाई रखा हुआ है कि आपका टाइम ज़ाया ना हो वीडियो को ज़्यादा देर तक देखने का। वीडियो क्या है अब देखें। मैं जैसे इस टीवी सेट को ऑन करता हूँ, ये पुराना टीवी सेट है मगर इसमें चाइना किट पड़ी हुई है। ये ऑन किया मैंने। जब मैं ऑन किया है तो पहले आवाज़ सुने। आवाज़ कुछ ऐसे है, ठीक है। अब आपको मैं इसकी तस्वीर भी दिखा देता हूँ। आप इसकी तस्वीर देख लें, पिक्चर देख लें। ये देखें तस्वीर में ये लाइनें आ रही हैं, ठीक है। इसको हल करने का लाइनें आ रही हैं और इसको हल करने का क्विक तरीक़ेकार बताता हूँ। आपने सबसे पहले बोर्ड की तरफ आ जाना है। ये कैपेसिटर देखने हैं, ये सारे कैपेसिटर लगे हैं, ये देखने हैं। तो सबसे पहले मेन कैपेसिटर ये वाला, इसे देखना है। तो मैंने तो नुक्स को ट्रेस किया, तो मैं क्विक आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये देखें, ये 400 वोल्ट का ये कैपेसिटर जो है इधर से इसका ये ड्राई सोल्ड हुआ है। ये देखें, ये देखें, ये देखें, मैं मिलाता हूँ आवाज़ तब्दील हो जाती है। ये देखें, कहने का मकसद इसका तो ये टांका उतरा है। लाजमी नहीं है कि हर एक का ये टांका उतरा हो। अगर ये लाइनें आ रही हों, जैसे ये पानी में तैरती तस्वीर अगर आपको शो हो रही हो, तो आपने ये 400 वोल्ट वाला कैपेसिटर तब्दील कर देना है। तो ये थी मेरी शॉर्ट सी वीडियो जो यकीनन आपके लिए मददगार साबित होगी। जब भी तस्वीर पे पानी की तरह तस्वीर तैरती हो स्क्रीन पे, तो आपने ये 400 वोल्ट वाला कैपेसिटर लाजमी चेक कर लेना है, ठीक है। ज़्यादातर तो ये ख़राब होता है, लेकिन अभी तो इसके टांके उतरे हैं, तो ये मैं टांके लगाने लगूँ तो ये चल जाएगा। तो जैसे मैंने कहा आपको इसका एक्सपेरिमेंट करके बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी ये मुख्तसर सी वीडियो पसंद आई होगी। तो आप भी जब कभी भी आपके सेट में ये फ़ॉल्ट आ जाए, ये तकरीबन सभी सेट में फ़ॉल्ट सेम ही होता है। तो अगर ये फ़ॉल्ट आ जाए तो आपने सबसे पहले ये कैपेसिटर ज़रूर चेक कर लेना है। देखिए अभी मैं इसको ऑन करता हूँ। इसी टांके से मैंने इसको ऑन किया। मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया, सिर्फ आपको दिखाने के लिए। आप देखें वीडियो अब ठीक हो गई है। अभी ये पानी की तरह नहीं तैर रही थी, पहले ये पानी की तरह तैर रही थी। जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह हाफिज़। खुश रहो, आबाद रहो।